अभी फटाफट के अंदाज में अभी निकलता हूँ, पूजा पाठ कर लिया हूँ, मस्त अभी चलता हूँ, काम पे जा रहा हूँ। आप लोगों को जहाँ पे काम पे जा रहा हूँ वहाँ पे आपको दिखाएंगे। भाई फटाफट का अंदाज में अभी बैठ गए हैं, अब चल रहे हैं डोंबे वाली। इधर से कोले गांव से पकड़ लिए हैं गाड़ी, डोंबे वाली चल रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं हम लोग बैठे हैं इधर, 5 जन का गैंग है। अभी हम लोग इधर से जाएंगे डोंबे वाली से टिकट कटाएंगे और अब आगे जाएंगे फिर लौजी। अभी आपको लौजी का लोकेशन दिखाएंगे, देख सकते हैं। अब हम लोग जा रहे हैं, आ गए भाई हम अभी डोंबे वाली स्टेशन पे जाएंगे, अपना टिकट कटवाएंगे। मस्त हमारे देखो साथ में है विकास, ये सतीश है भाई। हम लोग निकल पड़े हैं अभी इधर से, देख सकते हैं लोकेशन। अभी आप लोगों को दिखाते हैं, ये देखें डोंबिवली का स्टेशन पे जा रहे हैं, टिकट कटवाएंगे। इधर से निकलेंगे लौजी, डोंबिवली स्टेशन पे आ गए हैं। फटाफट करना में निकलते हैं अभी, जल्दी जल्दी निकलते हैं। अभी लेट हो रहा है, 7:42 का गाड़ी है। देख सकते कितना भीड़ है, शाम के टाइम में तो और हो जाता है, पूरा गर्दी हो जाता है। अभी हमको लेट हो रहा है जाने में, टिकट करवाएंगे तो टाइम हो जाएगा। बस तुम्हारा भाई पहुंचने वाला है अभी। अभी आ गए हैं टिकट कटवाने के लिए। अब यहाँ पे टिकट कटवाएंगे और इधर से निकलेंगे लौजी। अभी हमको इधर तक आपको दिखा देते हैं लोकेशन। आ गए टिकट घर। हम लोग आ गए हैं साइड पे, ये झाड़ कटिंग करने का है अपने को। आप लोगों को दिखाता हूँ, ये पूरा पेड़ पे चढ़ने का है। ये सब पूरा जल गया है लाइट की वजह से, आप लोग देख सकते हैं। अभी आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखिए ये पूरा लाइट में जाके टच हो गया है। यही झाड़ काटने के लिए हम लोग आए हैं एमएससीबी में। ये पूरा लाइन से झाड़ काटने का है। इधर 2 काटा हूँ, देख सकते हैं। इधर से भी ये मेरे बड़े साहब हैं, देख सकते हैं। ये पूरा मेन लाइन है, बहुत रिस्क का काम है। यही लोकेशन आप लोगों को दिखा देता हूँ।
आज पुढे त्या बोंजरच्या ट्रान्सफॉर्मरवर वेली गेलं तर काढायला बसायला त्यावर बर आणि एकदम मोरीचा आणि त्या साईडला ते ऑफिस आहे ना एसटी लाईन ना ते बनवलं द्यायचं. त्याला देऊन टाका रिसिव्ह घ्या नाही घेतलं तर चिटकावून फोटो घेऊन टाका बरं का कारण ते होण्याला ऍक्सिडेंट सारखं जायचं एखाद्या वेली जरा समोरच आहे ट्रान्सफॉर्मर